वाह, यहाँ पे दो दो ट्रेनें। हाँ, एक ट्रैक कार है, एक ट्रेन है। अरे ये तो मालगाड़ी है, इस पे कोयला लदा हुआ है, पेट्रोल भी लदा हुआ है। वाह क्या बात है, कितना प्यारा लग रहा है ये। वाह यहाँ पे देखो, वाह यहाँ पे ट्रेन भी चल रही है, ट्रैकिंग कार भी चल रही है, और ये टैंकर भी रखा हुआ है यहाँ पे, और एक कार भी है, और ट्रैक्टर भी है, और ये साइकिल वाला बॉय भी है, और मॉन्स्टर, वो क्या है, मॉन्स्टर ट्रैक्टर भी है। ओ लगता है बैटरी कम हो गई है ट्रेन की, इसलिए रुक गई है बीच बीच में। चलो इसमें बैटरी डलवा देंगे, फिर फास्ट भागेगी। तो ये देखो कितना प्यारा लग रहा है ये ट्रैक। अरे वाह, जल्दी से लाइक करो वीडियो को, जल्दी से लाइक कर दो फटाफट, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हेलो कहाँ हो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, जल्दी और लाइक करो। देखो ट्रेन कितनी तेज़ी से भाग रही है, देखो, वाह कितना तेज़ी से ट्रैक भाग रहा है। देखो, अरे वाह, वेरी नाइस, वेरी गुड, थैंक यू, बाय ऑल ऑफ यू, बाय। वाह गुड मॉर्निंग, हेलो गाइस, ये देखो आरसी कार कैसे चल रहा है। वाह बैक करो, आगे करो। अच्छा राउंड, बैक राउंड करो, इसको राउंड घुमाओ, वैसे राउंड घुमाओ, बैक राउंड। हाँ ये राउंड कर रहा है, देखो कैसे राउंड कर रहा है ये। वाह, क्या बात है, वाह क्या बात है। और ये